आपको बताऊंगा कि आपका मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा तो मैं वो सेटिंग करके बताऊंगा दोस्त कि आपका मोबाइल में आवाज़ क्यों नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले आपको दोस्त यहाँ पर आपको अपने सेटिंग में चले जाना, फ़ोन के सेटिंग में। तो दोस्त मैं अपने फ़ोन के सेटिंग में लेकर जाता हूँ आपको। सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है। आपके फ़ोन में दोस्त आवाज़ नहीं आ रही है, कोई भी वीडियो प्ले कर रहे हैं तो आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है दोस्त, तो आप बहुत ही परेशान हो गए दोस्त कि हमारे फ़ोन में आवाज़ क्यों नहीं आ रही। तो आप दोस्त मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में आप कैसे देख सकते हैं कि हमारे वीडियो में क्यों नहीं आवाज़ आ रही है। तो दोस्त यहाँ पर आपको चले जाने एक साउंड एंड वाइब्रेशन एक ऑप्शन दिख रहा होगा दोस्त। साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपली उसमें आपको चले जाना दोस्त। साउंड एंड वाइब्रेशन में जाने के बाद दोस्त यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन खुलकर आ चुका होगा। तो दोस्त यहाँ पर क्या देखना है आपको, आपको यहाँ पर देखना है दोस्त, अगर ये वाला सेटिंग आपको पूरा ऑफ रहती है, ये सब सेटिंग बंद रहती है दोस्त। दोस्त सिंपली आपको इसी के कारण से वजह से आपका फोन में आवाज़ नहीं आती। आपको ये सेटिंग ऑन रखना है। तो आपको ये सेटिंग अगर आपको पूरा कम होगा तो आपको क्या करना है ना, आपको इस सेटिंग को पूरा फुल रखना है। इसी के कारण से आपका आवाज़ फोन में नहीं आ रही थी। तो सेटिंग को ये सेटिंग को ऑन कर देना है दोस्त अपने फोन में। इसके बाद आपको दोस्त यहाँ पर एक ऑप्शन दे देखा होगा डी एक ऑप्शन मैं आपको दिखाता हूँ दोस्त। यहाँ पर DTS का एक ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, सिंपली यहाँ पर ऑन कर देना है। ऑन करके दोस्त यहाँ पर क्या करना है आपको, आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिख रहा होगा स्मार्ट एक म्यूजिक वीडियो। तो आपको सिंपली दोस्त यहाँ पर आपको म्यूजिक पर सिलेक्ट कर देना है दोस्त। म्यूजिक पर सिलेक्ट करने के बाद दोस्त यहाँ पर आपको बैक चले आना है। म्यूजिक पे एक बार एक इन ईयर मॉनिटर्स का ऑप्शन दिख रहा है दोस्त, इस पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्त आपको सिंपली इस वाला ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। इस वाला ऑप्शन का दिख रहा होगा आपको दोस्त सामने, इस वाला ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है दोस्त। इसके बाद सिंपली आपको बैक चलाना है दोस्त। बैक आने के बाद दोस्त फिर एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा दोस्त इन केयर इनकमिंग रिंगटोन। तो आपको सिंपली दोस्त अगर ये सेटिंग आपका ऑफ है तो ये सेटिंग को ऑन रखना है दोस्त। उसके बाद एक साउंड का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा नीचे में, साउंड मैं यहाँ पर दिखा सकता हूँ दोस्त। एक साउंड का ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा होगा दोस्त आपको, इस वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको डायल पैड एक टोन से लिखा हुआ है दोस्त। इस सबको सेटिंग को सब सेटिंग को ऑफ रखना है दोस्त। इस सब सेटिंग को जरूर आपको सेटिंग ये ऑन कर लेना है स्क्रीन लॉक साउंड का। तो दोस्त यहाँ पर एक टाइप साउंड का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली इसी पे ऑन कर देना है दोस्त। फिर सिंपली आपको बैक चले आना है। इसे को फुल करने में सिंपली दोस्त एक ये ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, यहाँ पर आपको कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है दोस्त। आपको सिंपली बैक आ जाना है दोस्त। आप जो दोस्त आप मोबाइल में जो आप ऐसा देखने को मिल रहा है दोस्त कि आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही थी, या फिर आपको मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही थी, तो आपको इस प्रॉब्लम को सोल्व मैं कर ध्यान दोस्त। इस प्रकार से आपका इस प्रकार का अगर फ़ोन में दिक्कत होता है या फ़ोन में आपका आवाज़ नहीं आता, तो इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में आवाज़ को बढ़ा सकते हैं और आवाज़ को ठीक कर सकते हैं दोस्त। तो दोस्त वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्त, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्त।